ये सैमसंग माइक्रो 1 का पीसीबी है। ये डेड कंडीशन में था, इसको किसी ने पहले भी रिपेयर किया था। इसका जो मेन आईसी था, पावर आईसी, ये बहुत ज़्यादा हीट हो रहा था और इसी के कारण पावर डेड होता है। इसको चेंज करके ये पीसीबी ऑन हो चुका है और वर्किंग कंडीशन में है।